दोस्तों आप तो ये जानते हैं कि मेगाफोन से बोलने पर कितनी तेज आवाज आती है, लेकिन क्या हुआ अगर हम 50 मेगाफोन को एक साथ रखकर उसमें कुछ बोलें। चलिए देखते हैं। दरअसल इस एक्सपेरिमेंट को क्रेजी XYZ ने किया है। उन्होंने सबसे पहले सारे डब्बों में से मेगाफोन को निकालना शुरू किया। तो जब तक ये डब्बों में से मेगाफोन को निकाल रहे हैं तब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो गाइस मैं आपको बता दूं कि जब सारे मेगाफोन को एक साथ में रखा तो उनमें से बहुत तेज कान को फाड़ देने वाली आवाज़ आने लगी, जैसा कि आप वीडियो में देख ही सकते हैं।